यह लड़की मस्कारा लगा रही थी जब गलती से थोड़ा सा मस्कारा उसकी आंख में चला गया और हालत तब और खराब हो गई जब उसने घबराकर आंखें जोर से बंद कर ली, जिससे मस्कारा और भी फैल गया। लेकिन जब आंखें खोली तो कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाओगे। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। देखो, कुछ देर तक उसे समझ नहीं आया क्या करे, फिर अचानक उसकी आंखों से आंसू आने लगे और काले काले आंसू उसके चेहरे